समोयड सफेद फर वाले ये जानवर कुछ लोमड़ी की तरह दिखाई देते हैं। इनके चेहरा लोमड़ी के चेहरे की तरह दिखाई देता है। इस ब्रीड में काफी सारी ऐसी खासियत है जो इनको क्यूट और लविंग बनाती है। इसमें सबसे पहले है इनका गाना। जी हाँ, ये कुत्ते अपने स्टाइल में गाना गाते हैं। वो सुरीला तो नहीं होता, लेकिन इनको गाते हुए देखना अच्छा लगता है। अगर आप इनके गाने से इम्प्रेस नहीं होते हैं तो इनके पास आपको लुभाने के लिए स्वीट स्माइल भी है। इनके लिप्स नेचुरली ऊपर की तरफ उठे हुए होते हैं, जिससे अगर शांति में बैठे भी हो तो भी ऐसा लगता है कि जैसे मुस्कुरा रहे हो। इनके अंदर जो सबसे अच्छी खासियत है वो ये है कि ये कुत्ते ऑर्डरलेस